ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି ପୂର୍ବ କ୍ଲାସରେ ତୁମେ ଇନସର୍ଟ ମେନୁର କିଛି ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିଥିଲ। ଆଜି ତୁମେ କିଛି ନୂଆ ଶିଖିବ, କିନ୍ତୁ ତା ପୂର୍ବରୁ ଆସ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସର ଅଭ୍ୟାସ କରିନେବା। ତୁମେ କହିପାରିବ, ଆମେ ମେନୁଆଲ ବ୍ରେକ୍ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ? ମେନୁଆଲ ବ୍ରେକ୍ ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମେ ତୁମର ସିଟ୍ର ରୋ ଏବଂ କଲମକୁ ତୁମ ଆବଶ୍ୟକ ଅନୁସାରେ ବ୍ରେକ୍ କରିପାରିବ। କ'ଣ ତୁମେ ଜାଣିଛ, ଆମେ ସେଲ୍ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ? ସେଲ୍ ଅପସନ୍ର ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମେ ସ୍ପ୍ରେଡ୍ ସିଟ୍ରେ ସେଲ୍କୁ ଇନସର୍ଟ କରିପାରିବ। ଏହାର ଅର୍ଥ ତୁମେ ନୂଆ ସେଲ୍ ନେଇପାରିବ। ତୁମେ କହିପାରିବ, ଆମେ ସିଟ୍ ଅପସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ? ସିଟ୍ ଅପସନ୍ ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମେ ବହୁତ ସିଟ୍ ଇନସର୍ଟ କରିପାରିବ। ତୁମେ କହିପାରିବ, ଆମେ ସିଟ୍ ଫ୍ରମ୍ ଫାଇଲ୍ ଅପସନ୍କୁ କାହିଁକି ବ୍ୟବହାର କରୁ? ତୁମେ ସିଟ୍ ଫ୍ରମ୍ ଫାଇଲ୍ ଅପସନ୍ ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ସେଭ୍ କରିଥିବା ଫାଇଲ୍ରୁ ଯେକୌଣସି ସିଟ୍କୁ ଇନସର୍ଟ କରିପାରିବ। ତୁମେ କହିପାରିବ, ଆମେ ଚାଟ୍ ଅପସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ? ଚାଟ୍ ଅପସନ୍ର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ତୁମର ସିଟ୍ର ଡାଟାକୁ ଗ୍ରାଫ ଆକାରରେ ଦେଖିପାରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟର ସୁଇଚ୍ ଅନ୍ କର ଏବଂ ତୁମର କ୍ୟାଲ୍କ ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କର। ତୁମେ ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କରିଦେଲ କି ନାହିଁ? ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଜାଣିବା ଆମେ ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ରେ କ'ଣ ଶିଖିବା। ତୁମେ ପ୍ରଥମେ ଗୋଟିଏ ଟେବୁଲ ତିଆରି କରିବ, ତାପରେ ତୁମେ ଫର୍ମାଟ୍ ମେନୁର କିଛି ଅପସନ୍ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ, ଯେମିତିକି ଡିଫଲ୍ଟ ଫର୍ମାଟିଂ, ସେଲ୍, ରୋ, କଲମ, ସିଟ୍, ମର୍ଜ ସେଲ୍, ପେଜ୍, ପ୍ରିଣ୍ଟ ଏରିଆ, କ୍ୟାରେକ୍ଟର, ପାରାଗ୍ରାଫ, ଚେଞ୍ଜ କେସ୍, ଅଟୋ ଫର୍ମାଟ୍ ଏବଂ କଣ୍ଡିସନାଲ ଫର୍ମାଟିଂ। ତାପରେ ତୁମେ କିଛି ଫର୍ମୁଲାର ଅଭ୍ୟାସ କରିବ, ଯାହା ସବୁ ତୁମେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସ୍ରେ ଶିଖିଥିଲ, ଯେମିତିକି ଇଫ୍, ଏଣ୍ଡ, ଅର୍, କାଉଣ୍ଟ ଏବଂ କାଉଣ୍ଟ ବ୍ଲାଙ୍କ ଫର୍ମୁଲା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଗୋଟିଏ ନୂଆ ଟେବୁଲ ତିଆରି କର କିମ୍ବା ସେଭ୍ କରିଥିବା ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କର। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଫର୍ମାଟ୍ର ସେଲ୍ ଅପସନ୍ ବିଷୟରେ ଶିଖିବା। ଆସ ଏବେ ସେଲ୍ ଅପସନ୍ର ନମ୍ବର ଅପସନ୍ ବିଷୟରେ ଶିଖିବା। ସେଲ୍ ଅପସନ୍ର ନମ୍ବର ଅପସନ୍ ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ସେଲ୍ର ଫର୍ମାଟ୍କୁ ବଢ଼ାଇ ପାରିବ। ଆସ ଏହି ଭିଡ଼ିଓ ସାହାଯ୍ୟରେ ସେଲ୍ ଅପସନ୍ର ନମ୍ବର ଅପସନ୍ର ବ୍ୟବହାର ବିଷୟରେ ଶିଖିବା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ସେଲ୍ ଅପସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରିବା। ଏଥିପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଥିବା ଭଳି ଗୋଟିଏ ସେଲ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କର। ଏବେ ଏଠାରେ 100 ଲେଖାଯାଇଥିବା ସେଲ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାପରେ ତୁମର କର୍ସର୍ କିମ୍ବା ପଏଣ୍ଟର୍କୁ ଫର୍ମାଟ୍ ମେନୁକୁ ନେଇ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ତାପରେ ସେଠାରେ ଥିବା ସେଲ୍ ଅପସନ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ତୁମ ଆଗରେ ଗୋଟିଏ ବକ୍ସ ଓପନ୍ ହେବ। ଏଠାରେ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ନମ୍ବର ଅପସନ୍ରେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଅପସନ୍ ରହିଛି। ଏଠାରେ କ୍ୟାଟେଗୋରିରେ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଏଠାରେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଅପସନ୍ ରହିଛି।
नंबर परसेंट करेन्सी इटे स्क्रॉल बार को व्यवहार करी तुम्हें चेक मध्य करी परिबो कैटेगरी गुड़िक एवं प्रत्येक कैटेगरी पई यार फॉर्मेट रही एबे परसेंट उपरे गोटे थर क्लिक करो तापरे ओके बटन उपरे गोटे थर क्लिक करो एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा सेल परसेंटेज रे आसी छि एबे पुनर्बार तुम्हारा कर्सर को फॉर्मेट मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक करो तापरे पुनर्बार सेल ऑप्शन को क्लिक करो एहा परे तुम्हें एठारे कैटेगरी जगार एठारे करेन्सी सिलेक्ट करो एवं तुम्हें देखि परिबो एठारे विभिन्न देश पई विभिन्न प्रकार करेन्सी रही छि एठारे ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक करी तुम्हें एठारे चेक करि परिबो एवं तुम इच्छा अनुसार एठारो गोटे देशर करेन्सी को सिलेक्ट करि परिबो जो भली वीडियो रे देखा दै छि एई भली तुम्हें स्क्रॉल बार को व्यवहार करि परिबो करेन्सी सिलेक्ट करिवा पई एई भली भाबरे वर्तमान तुम्हें एठारे गोटे करेन्सी सिलेक्ट करो जो भली वर्तमान एठारे सिलेक्ट कराई छि एठारे यूरोपियन यूरो को सिलेक्ट करा दै छि एवं एहा को सिलेक्ट कला परे एहा परे गोटे थर ओके बटन उपरे गोटे थर क्लिक करो एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा सेल रे यूरो रो वैल्यू आसी जाई छि एहा परे पुनर्बार फॉर्मेट मेनू को नहीं तुम्हारा कर्सर गोटे थर क्लिक करो तापरे सेल ऑप्शन को गोटे थर क्लिक करो एहा परे एठारे तुम्हें डेट को सिलेक्ट करो एवं यहाँ पर तुम्हें देखि पारिबो इठारे विभिन्न प्रकार डेट रो फॉर्मेट रही इठारे तुम इच्छा अनुसार स्क्रॉल बार को व्यवहार करी गोटे फॉर्मेट सिलेक्ट करी पारिबो यहाँ पर ओके बटन उपरे गोटे थर क्लिक करो एवं तुम्हें देखि पारिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा सेल ले डेट आसी जाई छि यहाँ पर पुनर्बार फॉर्मेट मेनू को जाई गोटे थर क्लिक करो तापर सेल ऑप्शन को जाई क्लिक करो या पर तुम आगे जो बॉक्स ओपन हेबो से थे टाइम ऑप्शन को सिलेक्ट करो एवं तापर ओके बटन को प्रेस करो या द्वारा तुम्हें देखि परिबो एही सेल ले टाइम फॉर्मेट आसी जाई छि एबे फॉर्मेट मेनू को जाई आउतरे सेल ऑप्शन ऊपर क्लिक करो एवं एठारे तुम्हें फॉन्ट ऑप्शन को सिलेक्ट करो एवं तुम्हें देखि परिबो इठारे विभिन्न प्रकार फॉन्ट रही छि जे भली वीडियो रे देखा जाई छि एवं सेति पई टाइप फेस रही छि साइज मध्य रही छि एवं फॉन्ट इफेक्ट्स को सिलेक्ट करो एठारे तुम्हें देखि परिबो फॉन्ट कलर ओवरलेनिंग एवं अंडरलेनिंग रही छि एवं अलाइनमेंट ऑप्शन मध्य रे तुम्हें इठारे देखि परिबो ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक करी एठारे लेफ्ट सेंटर राइट जस्टिफाइड एवं फील्ड एपरि अलाइनमेंट रही छि एबे तुम्हें गोटे थर बॉर्डर उपर क्लिक करो एवं तुम्हें एठारे बॉर्डर मध्य सिलेक्ट करी परिबो जो भली वीडियो रे एठारे बाछी परिबो एवं एठारे तुम्हें कलर मध्य दे परिबो बॉर्डर रो जो भली बॉर्डर तुम्हें चाहू छ एवं तुम्हें शैडो ऑप्शन को जाई एठारे शैडो देबा पई एठारे गोटे स्टाइल को बाछ जो भली वीडियो रे एठारे सिलेक्ट करा जाई छि तुम्हें एठारे जे कोनसी गोटिए शैडो रो ऑप्शन को सिलेक्ट करो तापरे तुम्हें इठारे बॉर्डर दबा पाई जे कोनसी गोटिए को सिलेक्ट करो एबे इठारे चारि पाखरे बॉर्डर को सिलेक्ट करो एवं तापरे ओके बटन उपरे गोटे थर क्लिक करो एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो तुम्हें देइथिबा कलर अनुजे बॉर्डर आसी जाई छि एवं ता पाखरे शैडो मध्य आसी जाई एबे पुनर्बार तुम्हें फॉर्मेट मेनू को जाई सेल ऑप्शन को गोटे थर क्लिक करो एहा परे तुम्हें इठारे बैकग्राउंड रो कलर को चेंज करिया पई बैकग्राउंड ऑप्शन को क्लिक करो एवं तुम्हें देखि परिबो इठारे विभिन्न प्रकार कलर रही छि तुम इच्छा अनुसार गोटे कलर को बाछ एवं ओके बटन उपरे गोटे थर क्लिक करो एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा सेल रे बैकग्राउंड रे कलर आसी जाई छि जे भले तुम्हें वीडियो रे देखि पारु छ एई भले भाबरे तुम्हें सेल ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो तापरे आमे फॉर्मेट मेनू रो
रो ऑप्शन विषय रे सिखिबा। फॉर्मेट मेनू रो रो ऑप्शन सहाय्य रे तुमे जे कोनसी रो को हाइड करि परिबो अर्थात लुचाई परिबो किंबा ताहाकु देखाई परिबो। तुमे ताहारो साइज को मध्य बढ़ाई परिबो किंबा कमाई परिबो। आसो वर्तमान एही वीडियो सहाय्य रे रो ऑप्शन विषय रे सिखिबा। वर्तमान फॉर्मेट मेनू रो रो ऑप्शन रो व्यवहार करिया पई प्रथमे तुमे गोटिए रो को सिलेक्ट करो। एबे ए रो को सिलेक्ट करो जे भली वीडियो रे देखा जाई छी। एहा परे फॉर्मेट मेनू को जाई गोटिए थरो क्लिक करो। ता परे सेठार थिबा रो ऑप्शन ऊपर को तुम्हारा कर्सर नियो। एहा द्वारा तुमे देखि परिबो सेठारे किछ ऑप्शन रही छी जेउथिरे प्रथम ऑप्शन टी हाइट रही छी तापर ऑप्टिमल हाइट तापर हाइट एवं सो। वर्तमान हाइट ऑप्शन ऊपर गोटे थरो क्लिक करो। एहा द्वारा तुम अगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे तुमे हाइट रो वैल्यू को बढ़ाई परिबो। एठारे अप एरो की को प्रेस करी किंबा कमाई परिबो डाउन एरो की को प्रेस करी। एबे एठारे गोटे वैल्यू रखो एवं तापरे ओके बटन को प्रेस करो। एबे तुमे देखि परिबो तुमे जेउ साइज रो हाइट रखितिलो से हिसाब रे तुम्हारा रो रो हाइट बढ़ी जाई छी। एबे परवर्ती रो को सिलेक्ट करो अर्थात बी रो को सिलेक्ट करो। तापरे फॉर्मेट मेनू को जाई गोटे थर क्लिक करो। यहाँ परे पुनर्बार रो ऑप्शन ऊपर को तुम्हारा कर्सर नहीं एठर थिबा ऑप्टिमल हाइट ऊपर गोटे थर क्लिक करो। एठारे तुम्हें देखि परिबो अप एरो की को प्रेस करी तुम्हें रो रो हाइट को बढ़ाई परिबो। यहाँ पूर्व हाइट सहित तो मिसी जीवो। यहाँ पर ओके बटन को प्रेस करो। एठर तुम्हें देखि परिबो बी रो रो साइज टी एबे तुम्हें रखी थिबा साइज एवं बी रो रे पूर्व थिबा साइज मिसी बी रो रो साइज होई जाई छी। जदि यहाँ को पूर्व अवस्था को आने पर चाहिए पुनर्बार फॉर्मेट मेनू को जाई रो ऑप्शन ऊपर को जाओ एवं तापरे इधर ऑप्टिमल हाइट को सिलेक्ट करो एवं यही ठारे डिफॉल्ट वैल्यू ऊपर गोटे थर क्लिक करो। यह द्वारा इधर टिक मार्क आसी जीवो। तापरे ओके बटन ऊपर गोटे थर प्रेस करो। यह द्वारा तुम्हें देखि परिबो बी रोटी पूर्व अवस्था को आसी जाई छी। सेही भली ए रोटी को पूर्व अवस्था को आनिया पई पुनर्बार फॉर्मेट मेनू को जाओ। तापरे रो ऑप्शन को जाई हाइट ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक करो। यहाँ परे एठर थिबा डिफॉल्ट वैल्यू ऊपर गोटे थर क्लिक करो। तापरे ओके बटन को प्रेस करो। यहाँ द्वारा ए रोटी मध्य पूर्व अवस्था को आसी जीवो। वर्तमान पुनर्बार फॉर्मेट मेनू को जाई गोटे थर क्लिक करो। तापरे रो ऑप्शन को जाई एठर थिबा हाइड ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक करो। यहाँ द्वारा तुम्हे देखि परिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा ए रोटी लुची जाई छी जे भले तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछ। एवं जदि तुम्हें सेही रोटी को पुनर्बार पाइबा पई चाहुछ तेबे पुनर्बार फॉर्मेट मेनू को जाओ एवं तापरे रो ऑप्शन को जाई एठर थिबा सो लेखा जाइथिबा ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक करो। एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो ए रोटी पुनर्बार तुम्हारा सीट रे आसी जाई छी जे भली तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछ। एही भली भाबरे तुम्हें फॉर्मेट मेनू रो रो ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो। ता परे आमे फॉर्मेट रो कॉलम ऑप्शन विषय रे सिखिबा। फॉर्मेट रो कॉलम ऑप्शन सहाय्य रे तुम्हें जे कोनसी कॉलम रो साइज को बढ़ाई किंबा कमाई परिबो एवं तुमे जे कोनसी कॉलम को लुचाई परिबो एवं देखाई मध्य परिबो। एही वीडियो सहाय्य रे आमे फॉर्मेट रो कॉलम ऑप्शन रो व्यवहार किपरि करा जाय ताहा देखिबा। वर्तमान कॉलम ऑप्शन रो व्यवहार करिया पई प्रथमे तुमे गोटे कॉलम को सिलेक्ट करो। जे भली वीडियो रे वर्तमान इधर प्रथम कॉलम टी को सिलेक्ट करा दैछि
एहा परे तुम्हें फॉर्मेट मेनू को जाई गोटे थरो क्लिक करो। तापरे एठारे कॉलम ऑप्शन को जाओ। एठारे तुम्हें देखि परिबो प्रथम ऑप्शन टी रहिछि विड्थ रो एवं तापरे ऑप्टिमल विड्थ हाइट एवं सो एबले ऑप्शन रहिछि। तुम्हें एठारे प्रथम ऑप्शन विड्थ ऊपर गोटे थरो क्लिक करो। एहा द्वारा तुम आगर एक बॉक्स आसीबो। एठारे तुम्हें अप एरो की को प्रेस करी यार विड्थ को बढ़ाई परिबो। एबे यहाँ पर ओके बटन प्रेस करो। तुम्हें देखि परिबो प्रथम कॉलम रो विड्थ बढ़ी जाई छी जे होले तुम्हें वीडियो रे देखि परछो। एवं जदी याकू तुम्हें पूर्व अवस्था को आनिया पई चाहिबो तेबे पुनर्बार फॉर्मेट मेनू को जाओ। तापरे कॉलम ऑप्शन को जाई विड्थ ऑप्शन ऊपर आउथरे क्लिक करो। तापरे एठारे डिफॉल्ट वैल्यू परे गोटे थरो क्लिक करो। तापरे ओके बटन ऊपर गोटे थरो प्रेस करो। एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो एहा पूर्व अवस्था को आसी जाई छी। एहा परे पुनर्बार तुम्हारो कर्सर को फॉर्मेट मेनू को नै गोटे थरो क्लिक करो। एहा परे कॉलम ऑप्शन को जाओ जे भले वीडियो रे देखा जाई छी एवं तापरे ऑप्टिमल विड्थ लेखा जाइथियो ऑप्शन ऊपर गोटे थरो क्लिक करो। पूर्व परि तुम आगरे गोटे बॉक्स ओपन हेबो। एठारे तुम्हें विड्थ रो वैल्यू को एड करि परिबो पूर्वर थिबा वैल्यू सह। एबे एठारे गोटे वैल्यू को सिलेक्ट करो। तापरे ओके बटन को प्रेस करो। एबे तुम्हें देखि परिबो तुम्हें रखिथिबा साइज अनुसार प्रथम कॉलम रो साइज सेइ भली होइ जाइछि। एबे पुनर्बार फॉर्मेट मेनू को जाओ। तापरे कॉलम ऑप्शन को जाई ऑप्टिमल विड्थ ऑप्शन को गोटे थरो क्लिक करो। एहा परे एयर साइज को बढ़ाए पई इठर अप एरो की को प्रेस करी गोटे वैल्यू दे दियो। तापरे ओके बटन को प्रेस करो। एबे तुम्हें देखि परिबो प्रथम कॉलम रो विड्थ बढ़ी जाई छी जो वैल्यू तुम्हें रखी थिलो। एहा परे पुनर्बार फॉर्मेट मेनू को जाओ एवं तापरे कॉलम ऑप्शन को जाओ। एबे ऑप्टिमल विड्थ को गोटे थरो क्लिक करो। एबे इठारे डिफॉल्ट वैल्यू ऊपर गोटे थरो क्लिक करो। या परे ओके बटन को प्रेस करो। तुम्हें देखि परिबो तुम्हें रखितिबा वैल्यू अनुसार तुम कॉलम रो साइज आसी जाई छी। एबे एहा को पूर्व अवस्था को आनिया पई हेले फॉर्मेट मेनू को जाओ। तापरे कॉलम ऑप्शन को जाई विड्थ ऑप्शन को गोटे थरो क्लिक करो। या परे इठारे डिफॉल्ट वैल्यू ऊपर गोटे थरो क्लिक करो। तापरे ओके बटन को गोटे थरो प्रेस करो। तुम्हें देखि परिबो प्रथम कॉलम रो विड्थ पूर्व अवस्था को आसी जाई छी। वर्तमान कॉलम को हाइड करिया पई तुम्हें फॉर्मेट मेनू को जाओ। तापरे कॉलम ऑप्शन को जाई एठारे थिबा हाइड ऑप्शन ऊपर गोटे थरो क्लिक करो। एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो प्रथम कॉलम टी हाइड होई जाई छी अर्थात लुची जाई छी। एबे ताकु पुनर्बार पाइया पई तुम्हें पुनर्बार फॉर्मेट मेनू को जाओ। तापरे एठारे कॉलम ऑप्शन को जाई एठारे थिबा सो लेखा जाइथिबा ऑप्शन ऊपर गोटे थरो क्लिक करो। एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो प्रथम कॉलम टी पुनर्बार आसी जाई छी तुम सीट रे। एही भली भाबरे फॉर्मेट मेनू रो कॉलम ऑप्शन को तुम्हें व्यवहार करि परिबो। फॉर्मेट मेनू रो परवर्ती ऑप्शन सीट अटे। फॉर्मेट मेनू रो सीट ऑप्शन सहाय्य रे तुम्हें सीट को लुचाई परिबो एवं देखाई परिबो एवं तुम्हारा सीट को रीनेम करि परिबो अर्थात सीट रो नाम को बदलाई परिबो। आमे एही वीडियो देखि सीट ऑप्शन रो व्यवहार विषय रे सिखिबा। वर्तमान सीट ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई तुम्हें प्रथमे तुम्हारो कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट मेनू को नेकी जाओ एवं गोटे थरो क्लिक कर। तापरे एठार थिबा सीट ऑप्शन पाखो को तुम्हारो कर्सर नियो। एठार तुम्हें देखि परिबो इठारे विभिन्न प्रकार ऑप्शन रहिछि। एबे तुम्हें इठारे प्रथम रीनेम ऑप्शन ऊपर गोटे थरो क्लिक कर। तापरे तुम्हें देखि परिबो तुम आगर गोटे बॉक्स आसुछि। एठार तुम्हें सीट रो नाम को
आ गोटे नाम दे लेखिपारिब जो भाई भिडियो ये टाइप कर कंप्यूटर शिक्षा यही भाव तुम्हें ये गोटे नाम दे पार तापर ओके बटन को गोटे थर क्लिक कर यहाद्वारा तुम्हें देखिपार तुम्हें सिलेक्ट कर सीट्र नाम पर तुम्हें देखिपार एबे पुनर्बार फॉर्मेट मेनू को जाओ तापर सीट ऑप्शन को जाई एठारे हाइड ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर या द्वारा तुम्हें देखिपार तुम्हें सिलेक्ट कर सीट टी लुचि जामे तुम सीट्रे आ देखि पार ना एवं ताक पुनर्बार आणवाई पुनर्बार फॉर्मेट मेनू को जाओ तापर सीट ऑप्शन को जाओ एवं यार शो ऑप्शन उपर गोटे थर क्लिक कर या द्वारा तुम गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठार तुम्हें जो सीट को हाइड करिछ ता ऑप्शन आसीबो तुम्हें ताहा को सिलेक्ट कर तापर ओके बटन उपर गोटे थर क्लिक कर या द्वारा से ही सीट टी पुनर्बार तुम आसीजिबो सीट रे या परे पुनर्बार तुम्हें तुम कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट मेनू को नियो एवं गोटे थर क्लिक कर तापर सीट ऑप्शन को जाओ एवं एठार थिबा टैब कलर उपर गोटे थर क्लिक कर या द्वारा तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारु तुम्हें तुम इच्छा अनुजाई कलर को बाछी पारिबो एवं तापर यहाँ को सिलेक्ट कर यापर से ओके बटन उपर गोटे थर क्लिक कर या द्वारा तुम्हें देखिपार से ही सीट्रे जो कलर तुम्हें सिलेक्ट कर सही कलर आसी जाए सीट्र नाम पाखरे यही भाव तुम्हें फॉर्मेट मेनूर सीट ऑप्शन को व्यवहार करिपार आस वर्तमान मर्ज सेल विषय शिखिबा कौन तुम्हें जानिछ आमे मर्ज सेल रो व्यवहार काहीं करू मर्ज सेल साहाज्यरे तुम्हें गोटे रु अधिक सेल को मर्ज करी अर्थात जोड़ी गोटे सेल करी परिबो एही वीडियो को देखी मर्ज सेल विषय अधिक शिख वर्तमान आमे मर्ज सेल रो व्यवहार करिबा एथिपाई तुम्हें एठारे वीडियो रे देखा जाइथिया भली गोटे सेल ले किछ टाइप करो जो भली वीडियो रे एठारे टाइप करा जाए ची ए एवं तापर आ गोटे सेल ले टाइप करो बी या परे आमे एही दुईट सेल को मर्ज करिबा एथिपाई प्रथमे तुम्हें तुम्हारो कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट मेनू पर ने गोटे थर क्लिक करो एठा तुम्हें देखि पारिबो कि मर्ज सेल ऑप्शन टी हाइलाइट होना एथिपाई कारण तुम्हें सेल दुईटी को सिलेक्ट करना जहाँ को मर्ज करने चाहछ पुनर्बार सीट को आस एवं यही दुईटी सेल को सिलेक्ट कर तापर पुनर्बार फॉर्मेट मेनू को जाओ एवं गोटे थर क्लिक कर एबे एठारे मर्ज सेल ऑप्शन उपर गोटे थर क्लिक कर एठारे गोटे ऑप्शन आसीबो जेउठारे तुम्हें देखिपारिबो एठारे लेखा जाइछि कि तुम्हें सिलेक्ट करथिबा प्रथम सेल एवं द्वितीय सेल ले टेक्स्ट मूव होइजिबो अर्थात सेल गुड़िकर टेक्स्ट जहाँ लेखिछ ता हिडन हबो किंबा तुम्हारा फर्स्ट सेल पाख को मूव होइजिबो आसीजिबो याकु यस उपर गोटे थर क्लिक कर एबे तुम्हें देखिपारिबो दुईटी सेल मर्ज हो जाइछि एवं द्वितीय सेल ले लेखा जाइथिबा टेक्स्ट प्रथम सेल पाख को आसी जाइछि एबे पुनर्बार तुम्हें फॉर्मेट मेनू को जाओ एवं गोटे थर क्लिक कर तापर मर्ज सेल ऑप्शन उपर क्लिक कर या द्वारा तुम्हें देखिपारिबो मर्ज होइथिबा सेल दुईटी अलग हो जाइछि किंतु टेक्स्ट गुड़िक गोटे सेल को आसी जाइछि एबे एठारे सी टाइप कर एवं तापर यही दुईटी सेल को सिलेक्ट कर एबे पुनर्बार फॉर्मेट मेनू को जाई गोटे थर क्लिक कर तापर मर्ज सेल ऑप्शन उपर गोटे थर क्लिक कर वर्तमान एठारे आमे नो उपर क्लिक करिबा
एबे इठार नो उपरे क्लिक करो एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो दुईटी सेल मर्ज होई जाइछि किंतु एठार लेखाई थिबा सी टेक्स्ट टी लुची जाइछि एबे पुनर्बार फॉर्मेट मेनू को जाओ एवं मर्ज सेल ऑप्शन उपरे क्लिक करो एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो सेल दुईटी अलग होई जाइछि एवं सी टेक्स्ट लेखिथिबा टेक्स्ट मध्ये आसी जाइछि एबे एही दुईटी को पुनर्बार सिलेक्ट करो तापरे फॉर्मेट मेनू को जाई मर्ज सेल ऊपर गोटे थरो क्लिक करो या परे एठारे यस ऊपर गोटे थरो क्लिक करो एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो सेल दुईटी मर्ज होई जाइछि एवं टेक्स्ट मध्य प्रथम सेल पाखु को आसी जाइछि एही भली भाबरे तुम्हें मर्ज सेल ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो परवर्ती ऑप्शन टी पेज रो अटे पेज ऑप्शन द्वारा तुम्हें तुम्हारा डॉक्यूमेंट रे बहुत प्रकार काम करि परिबो जेमिति कि पेज टाइप बॉर्डर हेडर एवं फुटर तुम्हें एही गुड़ी का विषय रे अधिक सिखिबो एही वीडियो साहाज्य रे तुम्हें एही समस्त ऑप्शन गुड़ी करो व्यवहार विषय रे सिखिबो वर्तमान पेज ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई तुम्हें तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर एहा परे सेठरे थिबा पेज ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर एहा द्वारा तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेबो जेउथिरे तुम्हें देखि परिबो विभिन्न प्रकार ऑप्शन रहिछि एहिथिरे तुम्हें देखि परिबो फॉर्मेट ऑप्शन रे एठारे ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक कर एवं तुम्हें देखि परिबो विभिन्न प्रकार फॉर्मेट एठारे रहिछि एवं तुम्हें स्क्रॉल बार को तळ को किंबा ऊपर को करी एटि चेक करि परिबो क्यों फॉर्मेट रे तुम्हें चाहू छो एबे एठारे तुम्हें A6 को सिलेक्ट करो तापरे एठारे तुम्हें प्रीव्यू देखि परिबो एवं एहा परे ओके बटन को गोटे थरो क्लिक करो एबे तुम्हें सीट रे एहा को सठी भाबरे देखि पारु ना एहा को सठी भाबरे देखिया पई तुम्हें फाइल ऑप्शन को जाओ एवं एठारे पेज प्रीव्यू ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक करो एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो तुम्हारा सीट A6 आकार रे होई जाइछि एवं जतेले तुम्हें एहा को प्रिंट करिबो एहा A6 टाइप रे आसीबो एहा परे गोटे थर क्लोज प्रीव्यू ऊपर गोटे थर क्लिक करो एवं एहा परे पुनर्बार तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक करो एहा परे पुनर्बार पेज ऑप्शन को क्लिक करो वर्तमान एठारे फॉर्मेट ऑप्शन रे तुम्हें आ गोटे फॉर्मेट को सिलेक्ट करो एबे एठारे स्क्रॉल बार को तुम्हें व्यवहार करी एठारे आ गोटे ऑप्शन को सिलेक्ट करो एवं ता परे ओके बटन को प्रेस करो एहा परे तुम्हें यहाँ को देखिबा पई पुनर्बार फाइल ऑप्शन को जाओ एवं पेज प्रीव्यू ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक करो एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो तुम्हारा सीट तुम्हें सिलेक्ट करितबा फॉर्मेट अनुसार आसी जाइछि जेउ भली तुम्हें सिलेक्ट करितिलो एवं एबे आकु क्लोज प्रीव्यू को जाई गोटे थर क्लोज करो एबे पुनर्बार फॉर्मेट मेनू को जाओ एवं पेज ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक करो पूर्व परी तुम आगरे एबे बॉक्स टे आसी जिवो एबे एठार तुम्हें एहार विड्थ एवं हाइट को बढ़ाई पारिबो एठारे अप एरो की को प्रेस करी तुम्हें एहार विड्थ बढ़ाई पारिबो सेही परी हाइट को बढ़ाओ अप एरो की को प्रेस करी एबे तुम्हें यहाँ को देखि पारिबो एठारे प्रीव्यू रे देखि पारिबो एबे गोटे थर ओके बटन को प्रेस करो एवं यहाँ को चेक करिया पई तुम्हें फाइल ऑप्शन को जाओ तापरे पेज प्रीव्यू ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक करो एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा हाइट एवं विड्थ अनुसार तुम्हारा सीट आसी जाइछि एबे गोटे थर क्लोज प्रीव्यू ऑप्शन ऊपर क्लिक करो एहा परे एतिरे अन्य किछि परिवर्तन पई पुनर्बार फॉर्मेट मेनू को जाओ एवं पेज ऑप्शन ऊपर आउ थरे क्लिक करो एहा परे तुम आगरे एठारे ऑप्शन आसीबो तुम्हें देखि परिबो
एठार ऑप्शन रही ओरिएंटेशन रो जोटा कि पोर्ट्रेट एवं लैंडस्केप रही तुम पोर्ट्रेट को सिलेक्ट कर किंबा लैंडस्केप को सिलेक्ट कर यार प्रिव्यू तुम्हें देखिपर यार एबे गोटे थर ओके बटन को प्रेस कर लैंडस्केप को सिलेक्ट करी यार प्रिव्यू को देखापी तुम्हें पुनर्बार फाइल ऑप्शन को जाओ एवं सेठारे थिबा पेज प्रिव्यू ऑप्शन उपर गोटे थर क्लिक कर यह द्वारा तुम्हें देखिपर तुम सीट लैंडस्केप भली आसुची अर्थात यार हाइट कम एवं विड्थ अधिक यही भाव तुम सीट टी आसुची एबे गोटे थर क्लोज प्रिव्यू पर क्लिक कर एबे पुनर्बार तुम कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर तापरे पेज ऑप्शन को जाओ वर्तमान एठारे तुम्हें यहाँ ओरिएंटेशन रे यहाँ पोर्ट्रेट कर एवं तापरे गोटे थर ओके बटन को प्रेस कर यापर तुम्हें यहाँ देखापी पुनर्बार तुम कर्सर किंबा पॉइंटर को फाइल ऑप्शन को नहीं गोटे थर क्लिक कर तापरे सेठार थिबा पेज प्रिव्यू ऑप्शन उपर गोटे थर क्लिक कर यह द्वारा तुम्हें देखिपर तुम सीट पोर्ट्रेट अवस्था अच्छी अर्थात यार हाइट अधिक एवं विड्थ कम एबे क्लोज प्रिव्यू कर वर्तमान तुम्हें तुम कर्सर किंबा पॉइंटर को पुनर्बार फॉर्मेट मेनू को नहीं जाओ एवं गोटे थर क्लिक कर तापरे पेज ऑप्शन को जाए क्लिक कर वर्तमान यही पेज ऑप्शन रे तुम्हें देखिपर ये मार्जिन रही लेफ्ट राइट टॉप बॉटम एबे लेफ्ट रे तुम्हें अप एरो की को प्रेस करी ये तुम्हें मार्जिन को बढ़ाई पार जो भाई वीडियो रे देखा एवं तापरे ओके बटन को गोटे थर प्रेस कर एबे यहाँ चेक करने तुम्हें जो मार्जिन दे पुनर्बार फाइल ऑप्शन को जाओ एवं पेज प्रिव्यू पर गोटे थर क्लिक कर एबे तुम्हें देखिपर तुम्हें जो मार्जिन दे बाम पाखरे ताठार आसी एबे क्लोज प्रिव्यू कर वर्तमान यापर पुनर्बार फॉर्मेट मेनू को जाओ एवं तापरे पेज ऑप्शन को जाओ एबे एठार मार्जिन रे राइट मार्जिन पाखरे अप एरो की को प्रेस करी तुम्हें बाम पाखर मार्जिन को बढ़ाई पार एबे गोटे थर ओके बटन को प्रेस कर एवं यहाँ चेक करने पुनर्बार फाइल ऑप्शन को जाई गोटे थर क्लिक कर एवं तापरे पेज प्रिव्यू ऊपर गोटे थर क्लिक कर एबे तुम्हें देखिपर तुम पेज रो बाम पाखरे एवं डाहाण पाखरे मार्जिन आसी एबे क्लोज प्रिव्यू कर तापरे पुनर्बार फॉर्मेट मेनू को जाई गोटे थर क्लिक कर एवं तापरे पेज ऑप्शन को गोटे थर क्लिक कर वर्तमान एठारे टॉप एवं बॉटम रे मार्जिन तुम्हें दे पार जो भि तुम्हें यह पूर्व लेफ्ट एवं राइट रे मार्जिन दे यही भाव तुम्हें पेज ऑप्शन रो व्यवहार करी वर्तमान पेज ऑप्शन रो अधिक व्यवहार पाई तुम्हें तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर तापरे पुनर्बार पेज ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर वर्तमान एठारे पेज ऑप्शन पाखरे जो बॉर्डर रही गोटे थर क्लिक कर एठार तुम्हें पेज रे बॉर्डर दे पार एवं तार बॉर्डर स्टाइल चेंज एवं कलर मध्य दे पार एबे एठार तुम्हें विभिन्न प्रकार स्टाइल रही बॉर्डर नो बॉर्डर ऑल फोर साइड लेफ्ट एवं राइट एवं टॉप एवं बॉटम एवं केवल लेफ्ट साइड रे एबे चारि पाखरे बॉर्डर देवा पई एठार ऑप्शन को सिलेक्ट कर यहाँ पर बॉर्डर लाइन रो स्टाइल को चेंज करिया पई तुम्हें इठारे स्क्रॉल बार को व्यवहार करी गोटे स्टाइल दे पार जो भाई वीडियो रे गोटे स्टाइल सिलेक्ट करापर ये कलर मध्य दे पार ड्रॉप डाउन आइकन को सिलेक्ट करी इठारे स्क्रॉल बार को व्यवहार करी तुम्हें जेकोसी गोटे कलर सिलेक्ट कर तुम इच्छा अनुसार
এবং এখানে এবং তারপরে এটার তলে শ্যাডো স্টাইল রয়েছে অর্থাৎ তুমি কেউ প্রকার এই বর্ডর শ্যাডো দেওয়া পাই চাহুছো এখানে গোটে স্টাইল কু সিলেক্ট কর এবং তারপরে এখানে ডিস্টেন্স সিলেক্ট কর বর্ডর এবং শ্যাডো মধ্যে কেতে ডিস্টেন্স রহিব এখানে সিলেক্ট কর এবং এটার তুমি শ্যাডোর কলর মধ্যে সিলেক্ট করে পারিব কেউ কলর দেওয়া পাই চাহুছো এটা স্ক্রল বার কু ব্যবহার করি গোটে কলর বাছি পারিব তারপরে এইখানে ওকে বটন কু গোটে থর ক্লিক কর এহা দ্বারা তুমি দেখি পারিব তোমার সিট রে কোনসি এতিরে দেখা যাও নাই এতি পাই পুনর্বার ফাইল অপশন কু যাও তারপরে এইখানে পেজ প্রিভিউ অপশন উপরে গোটে থর ক্লিক কর তুমি দেখি পারিব তুমি যে স্টাইল র বর্ডর দেইথিলো এবং যে কলর বর্ডর দেইথিলো তাহা তোমার সিট রে আসি যাইছি এবং এইখানে শ্যাডো মধ্যে আসি যাইছি এবে ক্লোজ প্রিভিউ কর এবে পুনর্বার ফর্মাট মেনু কু যাই গোটে থর ক্লিক কর তারপরে পেজ অপশন কু গোটে থর ক্লিক কর বর্তমান এইখানে তুমি তোমার পেজ রে ব্যাকগ্রাউন্ড কলর কু মধ্যে চেঞ্জ করি পারিব এতি পাই ব্যাকগ্রাউন্ড অপশন কু গোটে থর সিলেক্ট কর এবং তারপরে এইখানে বিভিন্ন প্রকার কলর মধ্যরু তুমি যে কোনসি গোটে কলর কু বাছি পারিব এবং তার প্রিভিউ এইখানে তুমি দেখি পারিব এবং তুমি এইখানে কলর এবং গ্রাফিক্স মধ্যে দেই পারিব কিছু গ্রাফিক্স মধ্যে দেই পারিব এবে কলর সিলেক্ট কর যে কোনসি গোটে কলর দিও তারপরে ওকে বটন কু প্রেস কর এবে তুমি ইয়াকু দেখি পারু নাও তোমার পেজ রে এথি পাই পুনর্বার তুমি ফাইল অপশন কু যাই গোটে থর ক্লিক কর তারপরে পেজ অপশন কু ক্লিক কর এবে তুমি দেখি পারিব তুম পেজ রে ব্যাকগ্রাউন্ড কলর চেঞ্জ হয়ে যাইছি এবে ক্লোজ প্রিভিউ উপরে ক্লিক কর এইভাবে ভাবে তুমি পেজ অপশন রে চেঞ্জেস করি পারিব এবে আমি পেজ অপশন রে হেডার এবং ফুটার ইনসর্ট করিবা আমার পেজ রে এথি পাই তুমি তোমার পয়েন্টার কিংবা কর্সর কু ফর্মাট মেনু কু নেই গোটে থর ক্লিক কর তারপরে পুনর্বার পেজ অপশন উপরে ক্লিক কর এবে এইটা তুমি দেখি পারিব হেডার অপশন রয়েছে এটা হেডার কু সিলেক্ট কর তারপরে এইটারে হেডার অন যেটা রয়েছে তাকে গোটে থর সিলেক্ট করিয়া পাই হইতা যেহেতু এ পূর্ব সিলেক্ট হয়ে অছি এবে এইটারে এডিট অপশন উপরে গোটে থর ক্লিক কর এবে এইটারে তুমি দেখি পারিব তিনোটি এরিয়া রয়েছে লেফট এরিয়া সেন্টার এরিয়া এবং রাইট এরিয়া তুমি এইটা টাইপ করি পারিব তোমার হেডর রে পাইয়া পাই এবে ভিডিও রে দেখা দিতে ভলি এখানে লেফট এরিয়া রে তুমি এখানে কিছু টাইপ কর যে ভলি এখানে স্প্রেডশিট টাইপ করা যাইছি এবে তোমার কর্সর কিংবা পয়েন্টার কু সেন্টার এরিয়া কু আনি এইখানে টাইপ করি পারিব যে ভলি এখানে ভিডিও রে টাইপ করা যাইছি কম্পিউটার এবং শিক্ষা তারপরে রাইট এরিয়া কু তোমার কর্সর নিও এবং যেহেতু আমি এখানে ক্লাস সেভেন রে কাম করুছু এখানে ক্লাস সেভেন টাইপ কর এইভাবে ভাবে তুমি তোমার হেডরে টাইপ করি পাইব এবে তিনোটি এরিয়ারে আসি যাইছি এবে ওকে বটন কু গোটে থর প্রেস কর তারপরে এইখানে আউথরে ওকে বটন কু প্রেস কর এবে তুমি ইয়াকু তোমার সিট্রে দেখি পারু নাও ইয়াকু দেখিবা পাই তুমি ফাইল অপশন কু যাও এহা পরে পেজ প্রিভিউ অপশন উপরে গোটিয়ে থর ক্লিক কর এহা দ্বারা তুমি দেখি পারিব তুমি যে হেডর দেইথিলো তাহা তোমার পেজ রে আসি যাউছি এবে গোটিয়ে থর ক্লোজ প্রিভিউ রে গোটিয়ে থর ক্লিক কর বর্তমান ফুটর ইনসর্ট করিবা পাই তুমি পুনর্বার তোমার কর্সর কিংবা পয়েন্টার কু ফর্মাট মেনু কু নেই গোটিয়ে থর ক্লিক কর তারপরে পেজ অপশন উপরে গোটিয়ে থর ক্লিক কর এরপরে এইটারে ফুটর অপশন উপরে গোটিয়ে থর ক্লিক কর এবে এইটারে ফুটর অন রয়েছে এবার যদি তুমি এটা গোটিয়ে থর ক্লিক করছো
तुम्हें देखी पारिबो एठारे ऑप्शन उड़ी को हाइलाइट हो नाही तेनु एठारे फुटर को ऑन रख तापरे एडिट ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक करो पूर्व परी तुम आगे आ गोटे बॉक्स ओपन हेबो जो थे लेफ्ट एरिया सेंटर एरिया एवं राइट एरिया रे रही किसी लिखापी ये तुम्हें लेफ्ट एरिया रे वर्तमान किसी टाइप कर पारिबो जो भाई वीडियो रे इठारे टाइप करा दे ची तुम्हें टाइप कर पारिबो जो भाई डेट टाइप करा दे ची तापरे सेंटर एरिया को आसी इठारे तुम्हें टाइप कर पारिबो पेज नंबर टाइप कर पारिबो एवं राइट एरिया रे तुम्हें इठारे टाइप कर पारिबो इठारे किछ टाइप कर पारिबो जो भली वीडियो रे वर्तमान इठारे टाइप करा दे छि इठारे टाइम टाइप करा दे छि एवं तुम्हें इठारे फुटर रे तुम्हें इठारे सिलेक्ट कर पारिबो ड्रॉप डाउन आइकन को सिलेक्ट करी मध्य तापरे गोटे थर ओके बटन को प्रेस कर एबे एही बॉक्स रे इठारे गोटे थर ओके बटन को प्रेस कर एबे तुम्हें ये फुटर को तुम्हारे सीट रे देखिबा पई फाइल ऑप्शन को जाओ तापरे एठारे पेज प्रीव्यू ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर एबे तुम्हें जहाँ फुटर रे देइथिलो ताहा एठारे आसी जाइछि तुम्हें देखि परिबो डेट पेज नंबर एवं टाइम एवं तुम्हें जदि आकु बड़ कर देखिबा पई चाहिबो एठारे जूम कर तुम्हें देखि परिबो स्टेटस बार रे जूम ऑप्शन रो व्यवहार कर परिबो एवं याकु बड़ करी तुम्हें देखी परिबो हेडर एवं फुटर को एबे कटे थर क्लोज प्रीव्यू पर क्लिक करो एही परि भाबरे तुम्हें पेज ऑप्शन रो विभिन्न ऑप्शन गुड़ी करो व्यवहार करी परिबो वर्तमान आमे प्रिंट रेंज ऑप्शन विषय रे सिखिबा प्रिंट रेंज द्वारा तुम्हें सिलेक्ट करितिबा तुम्हारा डाटा रे गोटिए रेंज दे परिबो एहा द्वारा जेते बेले तुम्हें तुम्हारा सीट को प्रिंट करिबो सेते बेले तुम्हें देइथिबा रेंज पर्यंत केवल प्रिंट हेबो एबे आसो एही वीडियो सहाय्य रे प्रिंट रेंज रो व्यवहार विषय रे अधिक सिखिबा वर्तमान प्रिंट रेंज ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई तुम्हें तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट मेनू को नै गोटे थर क्लिक कर यहाँ सेठर थिबा प्रिंट रेंज ऑप्शन पाखो को तुम्हारा कर्सर नियो यहाँ द्वारा तुम्हें देखि पारिबो सेठरे विभिन्न प्रकार ऑप्शन रही डिफाइन एड एवं एडिट रिमूव मध्य रही तुम्हें प्रथमे डिफाइन ऊपर क्लिक करिबो तुम्हें केउ एरिया को प्रिंट करिया पई चाहुछो एठारे वर्तमान एठारे तुम्हें देखि पारिबो इटे गार आसी एवं तुम्हें चाहिबो जदि या को सिलेक्ट करि परिबो वर्तमान ए एवं बी कॉलम को सिलेक्ट करा जाय छी या परे तुम्हें फॉर्मेट मेनू को जाई पुनर्बार प्रिंट रेंज ऑप्शन को जाई तुम्हें इठारे डिफाइन ऊपर गोटे थर क्लिक कर या द्वारा तुम्हें देखि परिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा दुईटी कॉलम पाखरे गार आसी एवं जेतर तुम्हें प्रिंट करिवो केवल सही पार्ट ही प्रिंट हेबो एबे पुनर्बार फॉर्मेट मेनू को जाओ तापरे प्रिंट रेंज ऑप्शन को जाओ एबे इठारे ऑप्शन एड ऊपर गोटे थर क्लिक करो या द्वारा तुम्हें देखि परिबो तुम्हें आउ जो सेल को किंबा कॉलम किंबा रो को एड करिया पई चाहुचो एड करि परिबो वर्तमान तुम्हें इठारे ए बी सी डी चारोटी कॉलम को सिलेक्ट करो या परे फॉर्मेट मेनू को जाई प्रिंट रेंज ऑप्शन को जाओ एवं डिफाइन ऊपर गोटे थर क्लिक करो या द्वारा तुम्हें देखि पारिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा एरिया पाखरे गार आसी एवं केवल प्रिंट कला बेले ताही केवल प्रिंट हेबो पुनर्बार फॉर्मेट मेनू को जाओ तापरे प्रिंट रेंज ऑप्शन को जाई एठारे तुम्हें याकु रिमूव ऊपर गोटे थर क्लिक करो या द्वारा यह हटि जिवो जहाकु तुम्हें सिलेक्ट करथिलो एबे पुनर्बार आउ थरे तुम्हें फॉर्मेट मेनू को जाओ
एवं तापरे प्रिंट रेंज ऑप्शन को जाई एठारे एडिट उपरे गोटे थर क्लिक करो। यहाँ द्वारा तुम आगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो, एठार तुम्हें रेंज मध्य सिलेक्ट करी परिवो। प्रिंट रेंज एठार ड्रॉप डाउन आइकन को सिलेक्ट करी एंटायर शीट किंबा तुम्हें डिफाइन करथिबा ऑप्शन को सिलेक्ट करी परिवो, किंबा तुम्हें जे चाहिबो एठारे केवल रॉ को सिलेक्ट करी ताको प्रिंट करी परिवो, किंबा सेही बोली परवर्ती ऑप्शन तुम्हें एठारे कॉलम को मध्य प्रिंट करी परिवो सिलेक्ट करी जहाँ को तुम्हें चाहूचो प्रिंट करिया पई। एही बोली भाबरे तुम्हें प्रिंट रेंज ऑप्शन को व्यवहार करी परिवो। आसो वर्तमान ऑटो फॉर्मेट विषय रे सिखिबा। ऑटो फॉर्मेट द्वारा तुम्हें तैयारी करी थिबा तुम्हार टेबल रे स्टाइल लगाई परिवो। ऑटो फॉर्मेट रे आगरु विभिन्न प्रकार स्टाइल रही थाए एवं तुम्हें से सब को व्यवहार करी परिवो। आसो एबे एही वीडियो सहाय्य रे आमे ऑटो फॉर्मेट रो व्यवहार विषय रे सिखिबा। वर्तमान ऑटो फॉर्मेट ऑप्शन रो व्यवहार करिवा पई तुम्हें प्रथमे तुम्हार शीट रे डाटा गुड़ी को सिलेक्ट कर जेउथिरे तुम्हें ऑटो फॉर्मेट को अप्लाई करिवा पई चाहुछो। तापरे फॉर्मेट ऑप्शन को जाई एठारे ऑटो फॉर्मेट ऑप्शन उपरे क्लिक करिवा पई होई थाए। एबे तुम्हें देखि परिबो एठारे ऑटो फॉर्मेट हाइलाइट रहउछि। जदि तुम्हें तुम्हार डाटा को सिलेक्ट न करुछ एवं तापरे फॉर्मेट मेनू को जाई तुम्हें चेक करिबो तो ऑटो फॉर्मेट टी सेठरे हाइलाइट हेउ नाही। तबे वर्तमान प्रथमे तुम्हार डाटा गुड़ी को सिलेक्ट करो। यहाँ परे फॉर्मेट मेनू को जाओ। तापरे एठारे ऑटो फॉर्मेट ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक करो। तुम आगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो। एठारे विभिन्न प्रकार फॉर्मेट रही तुम्हें देखि परिबो। एठारे तुम्हें स्क्रॉल बार को व्यवहार करी एठारु फॉर्मेट चेक करी परिबो एवं तारा प्रीव्यू तुम्हें ता पाखरे देखि परिबो। एई बोली भाबरे गोटे स्टाइल को सिलेक्ट करो जे बोली वीडियो रे सिलेक्ट करा दैछि एवं ताकु तुम्हें चेक करी परिबो। एबे गोटे स्टाइल को सिलेक्ट करो तापरे ओके बटन को गोटे थर प्रेस करो। एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा फॉर्मेट अनुजाई अर्थात स्टाइल अनुजाई तुम्हारा डाटा गुड़ी को आसी जाई छी। एबे आउ थरे तुम डाटा गुड़ी को सिलेक्ट करो। तापरे फॉर्मेट मेनू को जाई आउ थरे ऑटो फॉर्मेट ऑप्शन ऊपर क्लिक करो। एबे एठारे तुम्हें आउ गुटे स्टाइल को सिलेक्ट करो। तापरे ओके बटन को प्रेस करो। तुम्हें देखि परिबो तुम्हारा डाटा गुड़ी को सही भली आसी जाई छी। सही परी फॉर्मेट मेनू को जाओ एवं ऑटो फॉर्मेट ऑप्शन को क्लिक करो। एबे एठारे तुम्हें अन्य स्टाइल गुड़ी को सिलेक्ट करी परिबो एवं तार प्रीव्यू देखि परिबो एवं ताकु व्यवहार करी परिबो। एही भली भाबरे तुम्हें ऑटो फॉर्मेट ऑप्शन को व्यवहार करी परिबो। परवर्ती ऑप्शन टी कंडीशनल फॉर्मेटिंग रो अटे। जेमिति कि नामरो जणा पडुछि कंडीशनल फॉर्मेटिंग रो व्यवहार द्वारा तुम्हें कंडीशन गुड़िक लगाई परिबो एवं फॉर्मेटिंग करी परिबो। आसो एही वीडियो को देखी कंडीशनल फॉर्मेटिंग रो व्यवहार विषय रे अधिक सिखिबा। वर्तमान कंडीशनल फॉर्मेटिंग ऑप्शन रो व्यवहार करिवा पई तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक करो। तापरे सेठारे कंडीशनल फॉर्मेटिंग ऑप्शन उपरे क्लिक करिवो। तापरे तुम आगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो। एठारे तुम्हें गोटे कंडीशन लगाई परिवो जो भले एठारे ग्रेटर देन रखा जाइछि। एवं एठारे गोटे वैल्यू टाइप करो जो भली एठारे 150 टाइप कराई अर्थात सेल रो वैल्यू जदि 150 हेबो तबे कौन हेबो। एठारे तुम्हें सेल टाइप रे एठारे नुआ स्टाइल पई न्यू स्टाइल उपर क्लिक करो। एहा द्वारा एठी गोटे बॉक्स ओपन हेबो। एठारे तुम्हें चेंज करि परिबो एठारे फॉन्ट इफेक्ट्स दे परिबो एठारे तुम्हें जे कोनोसी कलर दे परिबो एवं
एठार तुम्हें बॉर्डर मध्य दे पारिबो एठार बॉर्डर ऑप्शन को क्लिक करी एठार बॉर्डर लगाई पारिबो एवं बॉर्डर कलर मध्य दे पारिबो तापरे ओके बटन को गोटे थर प्रेस कर एबे एठारे ओके बटन को आउथरे प्रेस कर या द्वारा तुम्हें देखि पारिबो तुम्हारा डाटा रे डी कॉलम रे एठारे 158 जोंठा रहिछि एठारे फॉन्ट कलर चेंज होई छि एवं बॉर्डर मध्य आसी जाय छि एबे एठारे बी रो को सिलेक्ट कर तापरे फॉर्मेट ऑप्शन को जाई आउ थरे कंडीशनल फॉर्मेटिंग ऑप्शन ऊपर क्लिक कर या परे एठारे एबे कंडीशन लगाओ लेस देन एवं एठारे गोटे वैल्यू टाइप कर जे भले एरे टाइप कराई छि 90 टाइप कर या परे एठारे न्यू स्टाइल ऊपर गोटे थर क्लिक कर फॉन्ट इफेक्ट्स को सिलेक्ट कर एवं गोटे कलर दे परिबो एठारे स्क्रॉल बार को व्यवहार करी तुम इच्छा अनुसार गोटे कलर सिलेक्ट कर एवं तुम्हें एथरे स्टाइल चेंज करिया पई तुम्हें फॉन्ट रो साइज को बढ़ाई परिबो एबे तुम्हें फॉन्ट ऑप्शन को क्लिक कर तापर एठारे आको बोल्ड को सिलेक्ट कर एवं साइज को बड़ा करिया पई एठारे गोटे साइज को सिलेक्ट कर तापर ओके बटन को प्रेस कर या परे आउ थरे ओके बटन को प्रेस कर या द्वारा तुम्हें तुम डाटा देखि पारिबो एथिरे सेल टी मध्ये बड़ा होई जाय छि तुम्हें देखि पारिबो टेक्स्ट साइज जेहेतु तुम्हें बड़ा रखिथिल फॉन्ट साइज बड़ा थिबारु एहार साइज मध्ये बड़ा होई जाय छि एहि परि भाबरे तुम्हें कंडीशनल फॉर्मेटिंग रो व्यवहार करि पारिबो वर्तमान तुम्हें शेष क्लास रो फॉर्मूला गुड़िकर अभ्यास करिबो प्रथमे तुम्हें समस्ते जाओ एवं पास एवं फेल रो कंडीशन लगाओ एवं जदि तुमको किसी असुविधा होउछि तेबे एही वीडियो को देखि सीख वर्तमान इफ फॉर्मूला रो अभ्यास करिबा पई प्रथमे एही ठारे कॉलम को गोटे ई कॉलम रे गोटे सेल को सिलेक्ट करो एवं सेथिरे टाइप करो फॉर्मूला इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे इफ लेखो आई एफ टाइप करो तापरे शिफ्ट एवं 9 बटन को प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ करो एबे एठारे गोटे वैल्यू दियो एबे एठारे तुम्हें डी टू कॉलम को सिलेक्ट करो एवं तापरे कंडीशन गोटे दियो ग्रेटर देन अर्थात डी टू जदि ग्रेटर देन गोटे वैल्यू लेख 160 अर्थात जदि डी टू रो वैल्यू 160 रु अधिक होची तेबे एथिपाई सेमिकोलन टाइप करो तापरे एठारे ऑप्शन लेख एथिपाई इनवर्टेड कमा मध्य रे तुम्हें सिलेक्ट टाइप करो या परे आउ थरे सेमिकोलन दियो जदि 160 रु अधिक होचे सिलेक्ट अन्यथा ब्रैकेट इनवर्टेड कमा मध्य रे रिजेक्ट टाइप करो एवं शिफ्ट एवं 0 बटन को प्रेस करी ब्रैकेट को क्लोज करो या परे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ या द्वारा एठारे तुम्हारो रिजल्ट आसी जीवो जेहेतु 158 160 रो कम तेनु रिजेक्ट आसिला या परे गोटे थर क्लिक करी तुम फॉर्मूला चेक करी परिबो जदि डी टू 160 रो अधिक होउची तबे सिलेक्ट अन्यथा रिजेक्ट तेनु जेहेतु डी टू 160 रो कम तेनु एठारे रिजेक्ट आसिला एबे ई टू सेल को सिलेक्ट करो एवं एठारे ब्लैक डॉट पाखरे तुम्हारा कर्सर को रखी बामो बटन को दबाई रखी तल को टाण यह द्वारा अन्य सेल गुड़िकर मध्य सेम फॉर्मूला कॉपी होई जीवो एवं एठारे उत्तर आसी जीवो एही भली भाबरे तुम्हें ई फॉर्मूला को व्यवहार करी परिबो तापरे तुम्हें द्वितीय कॉलम रे एंड फॉर्मूला रो व्यवहार अभ्यास कर जदि तुमको किछ असुविधा होउची तेबे अधिक सिखिबा पई एही वीडियो को देखो वर्तमान एंड फॉर्मूला रो अभ्यास करिबा पई एठारे डी कॉलम रे तुम्हें एठारे प्रथमे टाइप करो एंड तापरे डी टू सेल रे
इठारे तुम्हें फर्मूला बाहर करने प्रथम समान चिन्ह दियो, तापर ए एन डी टाइप कर, तापर शिफ्ट एवं नाइन बटन को प्रेस करी इनवर्टेड कमा दियो एवं यार कंडीशन लगाओ। जेहेतु ए दुईट कंडीशन लगवाई होता है तेज प्रथम कंडीशन लगाओ बी टू को सिलेक्ट कर इज इक्वल टू अर्थात बी टू जो सामान यठार भैल्यू दियो इनवर्टेड कमा मध्य एठार वाई टाइप कर एवं तापरे गोटे सेमी कलन दियो एवं आउ गोटे कंडीशन लगाओ एवं एथिपाई सी टू सेल को सिलेक्ट करो एवं तापरे कंडीशन लगाओ इक्वल टू इनवर्टेड कमा मध्य एठारे वाई टाइप करो जो भली वीडियो रे करा जाई छी। एठारे दुईटी कंडीशन रहुची बी टू समान वाई सहित एवं सी टू मध्य समान वाई सहित। यापर शिफ्ट एवं जीरो बटन को प्रेस कर ब्रैकेट को क्लोज करो, तापर गोटे थर एंटर बटन को प्रेस करो। तुम आगे यठार उत्तर आसीज फॉल्स बोली कारण यह तुम्हें क्लिक कर चेक कर फर्मूला जदि बी टू वाई सहित समान एवं सी टू वाई सहित समान तेब यार उत्तर कौन है। जेहेतु एंड फर्मूलार गोटे ठीक एवं अंटे भूल रही उत्तर फॉल्स आसी थाए, तेणु जेहेतु सी टू वाई सहित समान नुहे तेणु यार उत्तर फॉल्स आसला। एवं डी थ्री सेल आउ थ फर्मूला को व्यवहार करने समान चिन्ह दियो, तापर एन टाइप कर, तापर शिफ्ट एवं नाइन बटन को प्रेस कर ब्रैकेट आरंभ कर। एवं यठार कंडीशन लगाओ ये तुम ये बी थ्री को सिलेक्ट कर, तापर कंडीशन लगाओ इक्वल टू यापर इनवर्टेड कमा मध्य इठारे तुम वाई टाइप कर यापर सेमी कलन दियो, तापर आउ गोटे कंडीशन लगाओ एथिपाई एठारे सी थ्री सेल को सिलेक्ट कर एवं तापर कंडीशन लगाओ इक्वल टू एवं एठार इनवर्टर कमा मध्य एठारे टाइप कर वाई अर्थात बी थ्री इक्वल टू टाइप अर्थात बी थ्री सेल वाई सहित समान एवं सी थ्री सेल मध्य वाई सहित समान। यापर शिफ्ट एवं जीरो बटन को प्रेस कर ब्रैकेट को क्लोज कर, तापर गोटे थर एंटर बटन को प्रेस कर। एवं यार देखिपर यह ट्रू आसला कारण यार तुम्हें क्लिक कर फर्मूला को चेक कर कारण बी थ्री मध्य वाई सहित समान एवं सी थ्री मध्य वाई सहित समान। तेणु जेहेतु दुईटी कंडीशन सठिक अटे तेणु उत्तर ट्रू आसला। एवं यठार डी थ्री सेल को सिलेक्ट कर एवं यही ब्लैक डॉट पाखरे तुम्हारे कर्सर रखी बाम बटन को दबाई रखी तल को फर्मूला गुड़ी को कॉपी कर, यह द्वारा अन्य सेल गुड़िक मध्य उत्तर आसीजीबो। यहीपर भाव तुम्हें एंड फर्मूलार व्यवहार करिपर। वर्तमान ओर फर्मूलार व्यवहार अभ्यास कर एवं अधिक शिखापी यही वीडियो को देख। वर्तमान ओर फर्मूलार अभ्यास करने तुम्हें एठारे ई कलम एठारे ओर टाइप कर, जेहेतु आम एठारे ओर फर्मूलार अभ्यास करिबा यापर ई टू सेल को सिलेक्ट कर एवं एठारे फर्मूला को टाइप करने प्रथम समान चिन्ह दियो, तापर ओ आर टाइप कर, यापर शिफ्ट एवं नाइन बटन को प्रेस कर ब्रैकेट आरंभ कर, तापर एठारे कंडीशन लगाओ एथिपाई प्रथमे बी टू को सिलेक्ट करो, तापरे कंडीशन पई इक्वल टू चिन्ह दियो एवं एठारे गोटे लॉजिकल वैल्यू लगाओ जो तुम ये इनवर्टर कमा मध्य वाई टाइप कर, तापरे आउ गोटे कंडीशन पई प्रथमे सेमी कलन दियो, तापरे एथिपाई तुम्हें सी टू सेल को सिलेक्ट करो, तापरे कंडीशन पई इक्वल टू चिन्ह दियो एवं यापर इनवर्टर कमा मध्य वाई टाइप कर एवं तापर शिफ्ट एवं जीरो बटन को प्रेस कर ब्रैकेट को क्लोज कर। यापर गोटे थर एंटर बटन को दबाओ, यह द्वारा तुम देखिपर ये ट्रू आसला कारण ये तुम्हें क्लिक कर तुम्हें यठार फर्मूला को चेक कर
और फॉर्मूला रे जदि दुईटी कंडीशन मध्यरु जे कोनसी गटिए ठीक रहूची तेबे उत्तर ट्रू आसी थाए एवं दुईटी भूल थिले उत्तर फॉल्स आसी थाए। एबे तुम्हें देखि पारिबो परवर्ती रो रे दुईट जाक ट्रू अटे तेणु एथिपाय तुम्हें ई टू सेल को सिलेक्ट कर एवं एहाकु ई थ्री सेल पर्यंत एठारे पॉइंट पाखरे रखी तल को टाण यादर तुम्हें देखि पारिबो ई थ्री सेल ट्रू आसुची भैल्यू कारण एथिरे दुईट जाक कंडीशन ट्रू अटे। एबे तुम्हें एठारे परवर्ती सेल ले तुम्हें चेक कर पारिबो जेहेतु एथिरे दुईट जाक फॉल्स अटे फॉर्मूला तुम्हें टाइप करिया पई प्रथमे इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे और टाइप कर एवं शिफ्ट एवं नाइन बटन को प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ कर। एबे इठारे बी फॉर सेल को सिलेक्ट कर एवं कंडीशन पई समान चिन्ह दियो एवं इनवर्टेड कमा मध्य वाई टाइप कर तापरे सेमी कलन दियो एवं द्वितीय कंडीशन लगाओ एथिपाई तुम्हें सी फॉर सेल को सिलेक्ट कर तापरे समान चिन्ह दियो एवं इनवर्टेड कमा मध्य वाई टाइप कर यहाँ परे शिफ्ट एवं जीरो बटन को प्रेस करी ब्रैकेट को क्लोज कर तापरे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ द्वारा तुम्हें देखि पारिबो एठारे उत्तर फॉल्स आसिला कारण तुम्हें एठारे चेक करी पारिबो फॉर्मूला को कारण बी फॉर मध्य वाई सह समान नुहे एवं सी फॉर मध्य वाई सह समान नुहे जेहेतु दुईट जाक कंडीशन भूल अटे तेणु उत्तर फॉल्स आसिला। एबे तुम्हें ई फॉर सेल को सिलेक्ट कर एवं एही कोला बिंदु पाखरे तुम्हारा पॉइंटर को रखी बाम बटन को दबाई रखी तल को टाण द्वारा परवर्ती सेल ले मध्य उत्तर आसीजिबो। एहीपरि भावरे तुम्हें और फॉर्मूला रो व्यवहार करि परिबो तापरे जाओ एवं काउंट एवं काउंट ब्लैंक फॉर्मूला रो व्यवहार अभ्यास कर। जदि तुमको किछि असुविधा होउची तेबे एही वीडियो सहाय्य रे सिखो। वर्तमान काउंट फॉर्मूला रो अभ्यास करिवा पई एठारे एफ कॉलम रे एफ वन सेल इठारे काउंट टाइप कर तापरे एफ टू सेल को सिलेक्ट कर एवं फॉर्मूला टाइप करिवा पई प्रथमे समान चिन्ह दियो तापरे काउंट टाइप कर एवं तापरे शिफ्ट एवं नाइन बटन को प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ कर एवं तापरे वैल्यू टाइप कर एथिपाई तुम्हें तुम्हार डाटा रु इठारे ए कॉलम रु ई कॉलम पर्यंत सिलेक्ट कर तापरे शिफ्ट एवं जीरो बटन को प्रेस करी ब्रैकेट क्लोज कर तापरे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ यहाँ द्वारा तुम्हें इठारे चेक करी पारिबो केतोटी सेल रे तुम्हार डाटा गुड़िक रही काउंट करी पारिबो जो भली वीडियो रे वर्तमान देखा जाए। एहीपरि भावरे तुम्हें काउंट फॉर्मूला रो व्यवहार करी पारिबो वर्तमान काउंट ब्लैंक फॉर्मूला रो व्यवहार करिबा पई एठारे तुम्हें जी कॉलम को सिलेक्ट कर एवं जी वन सेल रे एठारे काउंट ब्लैंक टाइप कर कारण आम एठारे काउंट ब्लैंक फॉर्मूला व्यवहार करिबु एहा परे जी टू सेल को सिलेक्ट कर एवं सेठारे फॉर्मूला पाई प्रथमे टाइप कर समान समान चिन्ह दियो अर्थात इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे रे टाइप कर काउंट ब्लैंक जो भली वीडियो रे टाइप करा जाउची एहा परे शिफ्ट एवं नाइन बटन को प्रेस करी ब्रैकेट को आरंभ कर तापरे एठारे तुम्हें रेंज सिलेक्ट कर एथिपाई वीडियो रे देखाई थे भली ए कॉलम रु एठारे एफ कॉलम पर्यंत सिलेक्ट करा जाइछि एहा परे शिफ्ट एवं जीरो बटन को प्रेस करी ब्रैकेट को क्लोज कर तापरे गोटे थर एंटर बटन को प्रेस कर एहा द्वारा तुम्हें देखि पारिबो एठारे तीन वैल्यू आसी जाइछि अर्थात तीनोटी सेल ब्लैंक अछि। एहि परि भाबरे तुम्हें
काउंट ब्लैंक फॉर्मूला को व्यवहार करि परिबो। आजिरो क्लास एही ठारे शेष करिबा। तुम्हें समस्ते तुम्हारा फाइल को सेव करो एवं तुम्हारा कंप्यूटर को सठिक भावरे बंद करो। आज तुम्हें फॉर्मेट मेनू रो किछि ऑप्शन गुड़िक विषय सिखिलो, जेमिति कि डिफॉल्ट फॉर्मेटिंग, सेल, रो, कॉलम, शीट, मर्ज सेल, पेज, प्रिंट एरिया, कैरेक्टर, पैराग्राफ, चेंज केस, ऑटो फॉर्मेट एवं कंडीशनल फॉर्मेटिंग। एवं तापरे तुम्हें यही फॉर्मूला गुड़िकर अभ्यास कल, इफ, एंड, और, काउंट एवं काउंट ब्लैंक फॉर्मूला। कंप्यूटर शिक्षा को सहजग करिछंती।